वेलकम गाइस माय यूट्यूब चैनल इंटरटेनमेंट परफेक्ट। आज की वीडियो में हम बात करेंगे शोएब मलिक और सानिया मिर्ज़ा के बारे में। एक तरफ तो इन दोनों की तलाक के बारे में बातें हो रही हैं और दूसरी तरफ शोएब मलिक और सानिया मिर्ज़ा के शो का ऐलान हो गया है। इससे कबल 9 साल की शादी के बाद जोड़े की अलहदगी के बारे में गपशप सुर्खियों में थी। पाकिस्तानी क्रिकेटर शोएब मलिक और इनकी अहलिया हिंदुस्तानी टेनिस खिलाड़ी सानिया मिर्ज़ा जब से जोड़े की अलहदगी के हवाले से अफवाहें गर्दिश कर रही हैं तब से सुर्खियों में हैं। 2030 में शादी के बंधन में बंधने वाले इस जोड़े के बारे में कहा जाता है कि वो 9 साल की शादी के बाद अलग हो गए थे। बहुत सी जगहों पे इंटरनेट वगैरह पर क्यास किया गया कि सानिया मिर्ज़ा और शोएब मलिक के ताल्लुकात उस वक़्त ख़राब हो गए थे जब साबिक ने सोशल मीडिया पर एक दिल दहला देने वाली पोस्ट की थी। शोएब की सानिया की सोशल मीडिया से गैर मौजूदगी के साथ मज़कूरा इंस्टाग्राम कहानी ने गपशप की राह हमवार की। ताहम ना तो शोएब मलिक और ना ही सानिया मिर्ज़ा ने इन अफवाहों पर तवज्जो दी। अब तलाक की खबरों के दरमियान स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म उर्दू फ्लेक्स ने जोड़े के नए आने वाले शो की पहली झलक शेयर की है और इनका ये शो जल्द आ रहा है। गोल्फ न्यूज़ के साथ एक इंटरव्यू में सानिया मिर्ज़ा और शोएब मलिक ने बताया कि ये शो किसी भी तरह से मुतनाज़ा नहीं होगा और इसका मकसद सकाफ़ती मोहब्बत को फैलाना है जिसका वो घर में तजर्बा करते रहते हैं। ये बहुत सारी मोहब्बत और हंसी होगी। मुझे लगता है कि वो दो चीज़ों हमारे लिए बहुत अहम है, यहाँ तक कि लोग भी। सानिया मिर्ज़ा ने तस्वर की वजाहत करते हुए इंकशाफ किया, हर वो शख्स जिसे हम जानते हैं वो जानता है कि हम ज़्यादातर चीज़ों को मज़ाक के साथ पेश करते हैं और यही वो चीज़ है जो हमारी बहुत मदद करती है। दोनों आला खिलाड़ी अपने अहम कैरियर के साथ रोज़ाना की बुनियाद पर एक आला जज्बाती इमोशनल से निपटते हैं और जोड़े ने बताया कि इनका इज्तिमाई मुकाबला करने का तरीक़ाकार मज़ाक है और ये शो में भी वाज़िया हो जाएगा। मकसद इस हंसी को लाना की कोशिश करना है, मोहब्बत और खुशी, ना सिर्फ सामीन के लिए बल्कि शो में आने वाले मेहमानों के लिए भी। सानिया मिर्ज़ा ने मज़ीद कहा, हम सब कुछ ज़ाहिर नहीं करना चाहते, ये कोई कॉमेडी शो नहीं बल्कि एक ऐसा शो है जहां हम ज़्यादा से ज़्यादा मज़ा लेने की कोशिश करेंगे और फिर भी इसमें मानी तलाश करने की कोशिश करेंगे। शोएब मलिक ने बेतकल्लुफ़ी के साथ बताया कि किस तरह सानिया मिर्ज़ा ने उन्हें अदाकारी और मेज़बानी के हवाले से कोचिंग दे रही हैं। उनके माजी में बहुत से टॉक शोज़ हैं जिनमें सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस चीट शो कॉफ़ी विद करण भी हैं। मैं इससे क्लास ले रहा हूँ क्योंकि वो अच्छी है, ये मेरे लिए बहुत मज़ा आने वाला है। मैंने कुछ शोज़ किए हैं लेकिन ये सिर्फ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर थे और वो तमाम शोज़ मेरे दोस्तों के साथ थे। मुझे उनका इंटरव्यू करते हुए बहुत मज़ा आया और बहुत सारे लोगों ने इससे लुत्फ़ उठाया। मैं हमेशा स्टूडियो से एक शो करना चाहता था और यही होने वाला है। तो गाइज़, कैसी लगी हमारी आज की वीडियो प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल